अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मैं अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हूँ। मैं हूँ कामर जावेद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल केजे इलेक्ट्रीशियन। आज की वीडियो में हम आप दोस्तों को शार्ट चेक करने का तरीका सिखाएंगे। हमारे पास टोका मोटर है, वो शार्ट है। जैसा कि आप दोस्तों को पता है, बारिश का मौसम है। आजकल इस बारिश के मौसम में नमी से हर मोटर तकरीबन जो भी जिसके पेपर वगैरह डैमेज होते हैं वो हल्की सी नमी से शॉर्ट हो जाते हैं। तो शॉर्ट चेक किस तरह करते हैं और शॉर्ट चेक करने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। सबसे पहले तो शॉर्ट चेक करने के लिए हमारे पास सीरियस बोर्ड का होना ज़रूरी है और हमारे पास सीरियस बोर्ड में 200 वाट का बल्ब हो तो शॉर्ट हम अच्छे तरीके से चेक कर सकते हैं। ये अगर आपके पास सीरियस बोर्ड नहीं है, ऊपर आई कार्ड के लिंक पर हमने वीडियो का लिंक डाल दिया है, वहाँ से आप देखकर बोर्ड बनाना सीख सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है, हमारी वीडियो को लाइक कर दें, हमारी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और हमारा यूट्यूब चैनल केजे इलेक्ट्रीशियन और केजे व्लॉग सब्सक्राइब कर लें। साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप दोस्तों को आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, ये हमारे पास टोका मोटर है, ये शार्ट है। आज की वीडियो में हम आप दोस्तों को बताएंगे शार्ट किस तरह चेक करते हैं और शार्ट चेक करने के लिए हमारे पास सीरियस बोर्ड का होना ज़रूरी है। तो ये हमारी मोटर खुली हुई है, हम इसमें शार्ट किस तरह चेक करते हैं। सबसे पहले हमने क्या करना है, सीरियस बोर्ड में हमने तार को लगाना है और ये इधर कनेक्शन है। एक तार हमने लगानी है बॉडी के साथ, एक तार हमने बॉडी के साथ लगानी है और एक वाइंडिंग के साथ लगानी है। और ये देखें हमारा बल्ब चल रहा है। ये हमारी मोटर शार्ट है। अब हमें किस तरह पता चलेगा कौन सी वाइंडिंग शार्ट है। हमने अब इसके कनेक्शन खोल लेना, रनिंग और स्टार्टिंग को अलग-अलग कर लेना है। ये इसकी स्टार्टिंग की तार है और ये इसकी रनिंग की तारें हैं। पहले हम रनिंग की वाइंडिंग की शार्ट चेक कर लेते हैं। एक तार हमने रनिंग की वाइंडिंग के साथ लगानी है और एक बॉडी के साथ। ये देखिए रनिंग है और ये एक बॉडी के साथ और एक वाइंडिंग के साथ। ये शार्ट नहीं है, ये देखिए। अब हम स्टार्टिंग को शार्ट चेक करेंगे। ये दोनों स्टार्टिंग की तारें हैं, एक बॉडी के साथ और एक तार हम वाइंडिंग के साथ लगा रहे हैं। ये शार्ट है, हमारी रनिंग शार्ट नहीं है, स्टार्टिंग शार्ट है। अब ये किस तरह ढूंढेंगे कहाँ से शार्ट है। अब हमने इसके कनेक्शन को खोलना है एक एक सेट करके, फिर हम वहाँ से पता चलाएंगे कौन सा सेट शार्ट है, फिर हम उसको निकालेंगे शार्ट। ये इसके कनेक्शन हैं, इनको हमने खोल लेना है। ये अब हम सारे कनेक्शन खोल लेते हैं, फिर हम इसको चेक करेंगे। ये हमने इसके कनेक्शन खोल लिए, अब हम इसको चेक करते हैं। ये सेट एक सेट ये शार्ट नहीं है, ये दूसरा सेट हमारा ये भी शार्ट नहीं है, ये तीसरा सेट हमारा ये शार्ट है। एक बॉडी के साथ तार लगाई, एक वाइंडिंग के साथ। ये चौथा सेट ये भी शार्ट है। दो सेट हमारे शार्ट हैं और दो सेट शार्ट नहीं हैं। अब हम इसको किस तरह निकालेंगे, हमने पहले हम दोस्तों इसको देखेंगे गौर से, कहीं बाहर से हमें नज़र आ रही है शार्ट। ये दो सेट हमारे शार्ट हैं, इनको हम चेक कर रहे हैं, लेकिन हमें बज़ाहिर तो शार्ट नज़र नहीं आ रही। हम इसकी ये एक स्लॉट इसमें पानी गया था, तो इस स्लॉट को हम जो है कि निकाल कर देखते हैं। अगर हमें यहाँ से शार्ट मिल जाती है तो ठीक, वरना हम दोनों सेट को मुकम्मल निकालेंगे और मुकम्मल निकालने के बाद हम इसको चेक करेंगे। पहले हम इसकी एक ये जो स्लॉट है इसमें दोनों कॉइल के सिरे हैं, इनको हम निकालते हैं। एक सेट की साइड हमने निकाल ली, ये देखें ये शार्ट था, इसको हमने निकाला। ये देखें यहाँ स्पार्किंग हुई है, स्पार्किंग की वजह से ये शार्ट हुआ है। अब हम इसको चेक करते हैं, स्पार्किंग की वजह से ये अब हमने निकाला है, तो ये अब शार्ट तो नहीं है। ये देखें अब हम चेक कर रहे हैं, ये देखें अब ये शार्ट नहीं है। सेट हमने निकाल लिया, ये स्पार्किंग की वजह से शार्ट था, अब शार्ट नहीं है। वो एक अभी भी शार्ट है और एक नहीं है। अब हम ये दोनों को एक कॉइल के दोनों सिरों को हम निकाल लेंगे और दोनों को निकालने के बाद हम इसका पेपर नया डालेंगे और नया डालकर हम इसको दोबारा से फिट कर देंगे। ये देखें अब कोई भी सेट शार्ट नहीं है, वो निकालने की वजह से तमाम जो दोनों सेट थे वो उनकी शार्ट जो है वो ख़त्म हो चुकी है, हिल चुकी है। ये पानी जाने की वजह से शार्ट हो गया था। अब हम इसके तमाम जो ये एक कॉइल का पेपर है वो मुकम्मल नया डालकर हम इसको फिट करेंगे।
ये दोनों कॉइल हमने निकाल लिए, दोनों कॉइल के से निकाल लिए और ये पेपर को हम बाहर निकाल रहे हैं। ये देखें, यहाँ से ये स्पार्क हुआ था, ये देखें ये स्पार्किंग हुई है, स्पार्किंग की वजह से यहाँ से ये शॉर्ट था। अब ये पेपर हम चेंज करके हम इसको डालकर दोबारा से चेक करेंगे। ये दोस्तों सेट हमने डाल लिए, शॉर्ट ख़त्म हो चुकी है। अब एक दफ़ा चेक करवाते हैं। ये दोस्तों एक तार हमने बॉडी के साथ लगानी है और एक एक करके हमने हर कॉइल के साथ ये चेक करने हैं कोई भी कॉइल शॉर्ट तो नहीं है। ये देखें हमारा कोई भी कॉइल शॉर्ट नहीं है। अगर हम एक तार बॉडी के साथ लगाएंगे और एक वाइंडिंग के साथ लगाएंगे हमारा बल्ब चल जाएगा, तो समझ लें कि हमारी वाइंडिंग शॉर्ट है। अब ये देखें हम ये चेक कर रहे हैं, हर वाइंडिंग की तार को, हर सेट के तार को बॉडी के साथ लगा रहे हैं तो वो शॉर्ट नहीं है। ये देखें हर एक को हमने चेक किया। जी तो दोस्तों हमारी मोटर की शॉर्ट निकल चुकी है, शॉर्ट ओके हो चुकी है। अब हम इसके कनेक्शन को बंद कर देते हैं, इसको डोरी कर देते हैं। तो दोस्तों हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।